نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال عيذا وأن المساجد لله فلا تدعوا مع الله أحدا حاضرين جمعة پردانشین خواتین اسلام خطبہ مسنونہ میں میں نے سورۃ الجن کی ایک چھوٹی سی آیت کو تلاوت کیا ہے۔ اس آیت کریمہ میں اللہ رب العالمین مساجد، اس کا احترام، اس کا ادب، اس کے تعلق سے اللہ رب العالمین نے اپنے بندوں کو تعلیم دی۔ میں اپنے گفتگو کا آغاز شروع کرنے سے پہلے سب سے پہلے میں اللہ رب العالمین کا شکر بجا لاتا ہوں کہ تمام تعریفیں اس اللہ رب العالمین کے لیے سزاوار ہیں جو اللہ رب العالمین میرا اور آپ کا اور ساری دنیا کا، ساری مخلوق کا خالق اور مالک ہے۔ اس کے بعد درود و سلام ہو جناب آقا امام الانبیاء آمینہ کے لال محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ محترم بزرگو، مسجدیں اللہ رب العالمین کی عبادات کی جگہ ہے، مسجدیں اللہ رب العالمین کے نزدیک سب سے زیادہ پسندیدہ اور محبوب جگہ ہیں۔ اللہ کے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مسجد کا احترام اور اس کی اہمیت کو بتاتے ہوئے کہا، اے لوگو سن لو، اس سب زمین میں، اس کرۂ ارض میں سب سے زیادہ محبوب جگہیں جو اللہ کے نزدیک ہیں وہ مساجد ہیں، اور سب سے زیادہ ناپسندیدہ جگہیں جو ہیں وہ بازاریں ہیں۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، احب البلاد عند اللہ مساجدها وابغض البلاد عند اللہ اسواقها۔ اللہ کے نزدیک دنیا میں سب سے زیادہ پسندیدہ جگہیں اگر کوئی ہیں تو وہ اللہ کی عبادت گاہیں، مسجدیں ہیں، اور سب سے ناپسندیدہ جگہ جو ہے وہ بازاریں ہیں۔ ایک اور حدیث میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مومنوں جہاں تک ہو سکے بازاروں میں کم وقت کو گزارو، کیونکہ اللہ کے نزدیک وہ بندہ زیادہ محبوب بندہ ہے، وہ بندہ زیادہ نیک اور صالح بندہ ہے۔ اس کے ایمان والے ہونے کی سب سے بڑی اہمیت، سب سے بڑی فضیلت یہ بتائی گئی ہے کہ جہاں تک ہو سکے تم بازار کو دیر سے جاؤ اور جلد وہاں سے نکلنے کی کوشش کرو، اور مسجدیں جو ہوتی ہیں وہاں جلد جاؤ اور دیر سے نکلنے کی کوشش کرو۔ ذرا سوچے، ذرا دیکھے، ذرا غور کرے کہ میری اور آپ کی عادات کیا ہیں، ہمارا وقت کہاں زیادہ گزرتا ہے۔ مسجدوں میں ہمارا وقت بہت کم گزرتا ہے اور بازاروں میں ہمارا وقت بہت زیادہ گزرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس آدمی کے لیے کہا جو آدمی
तिजारत करने वाला हो, जिसका दुकान बाज़ार में हो, उस आदमी के अलावा ख़रीदो फरोख्त करने के लिए जो लोग बाज़ारों को जाते हैं, उनको बाज़ारों में कम वक्त गुजार करके अपने घर को जितना जल्द हो सके वापस आने का हुक्म दिया। क्योंकि ये बाज़ार जो होता है वहाँ खयानतें होती हैं, झूठ बोला जाता है, चुगली की जाती है, खयानत किया जाता है, निगाहों की हिफाजत नहीं होती है, अक्सर गुनाह उसी जगह पर इंसान कमाता है। इसलिए इंसान को यह हुक्म दिया कि बाज़ारों को जाओ बकदर ज़रूरत, जितना आपको वहाँ पर वक्त ज़रूरत है, जितना वक्त सर्फ करना पड़े उतना वक्त बाज़ारों में सर्फ करो, उसके अलावा का वक्त जो होता है वो अपने घरों में गुजारो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक सहाबी ने पूछा, मा हिय नजातु या रसूल अल्लाह, ऐ अल्लाह के नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, नजात किस में है? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नजात के लिए तीन बातें बताई, उसमें से एक बात आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये भी बताया कि आप खारिजी जो अवकात होते हैं, तिजारत करने वाला तिजारत का जो वक्त होता है उसके अलावा जो वक्त होता है वो वक्त अपने घर के अंदर गुजारे, काम करने वाले अपने काम के अलावा जो वक्त होता है वो वक्त आकर के घर में गुजारे, क्योंकि घर सुकून की जगह है, घर राहत की जगह है। वो आदमी कामयाब और कामरान हो जाता है जो बाज़ारों में, गलियों में, होटलों में, चौराहियों के अंदर अपना वक्त को ज़ाया नहीं करता है, बल्कि वो खदरे ज़रूरत जाता है, दुकान को जाता है तो भी ज़रूरत के लिए जाता है, बाज़ार जाता है तो भी ज़रूरत के लिए जाता है, दोस्तों से मिलने के लिए बाहर जाता है तो भी ज़रूरत के लिए जाता है। इसके अलावा जो वक्त होता है वो वक्त अपने घर में गुजारने का वक्त दिया है, अपने घर में गुजारने का हुक्म दिया है, क्योंकि घर के अंदर माँ बाप भी रहते हैं, बीवी भी रहती है, बच्चे भी रहते हैं, सब लोग घर के अंदर होते हैं, वो तुम्हारे मुंतजिर होते हैं, तुम्हारी निगाहों के मुंतजिर होते हैं, तुम्हारी मोहब्बत के मुंतजिर होते हैं, उनका भी हक होता है। तो लिहाजा तुम अपने खारिजी औकात जो होते हैं वह अपने घर में आकर के गुजारे। तो लिहाजा मसाजिद अल्लाह का घर है, मस्जिद में आकर के अल्लाह की इबादत करनी चाहिए। जब मस्जिद अल्लाह का घर है तो मस्जिद के भी कुछ अहकाम हैं, मस्जिद के भी कुछ आदाब हैं, मस्जिद के भी कुछ फजीलतें हैं, मस्जिद का अदब है, मस्जिद का हक है। मेरे और आपके लिए ज़रूरी है कि मस्जिद का जो हक है वह हक को अदा करे, मस्जिद के जो आदाब हैं वह आदाब को ज़रूर बजा लाए। मस्जिद के हुकूक में सबसे पहला हक, मस्जिद के हुकूक में सबसे पहला ये हक है, जब कोई भी बंदा किसी भी काम के लिए अल्लाह के घर में आता है, मस्जिद में आता है, तो उसके लिए सबसे पहली चीज़ ये होती है कि वह दो रकात नमाज तहियतुल मस्जिद अदा करे। हम में से कितने लोग ऐसे हैं जो मस्जिद में कई बार आते हैं मस्जिद में, लेकिन मस्जिद का हक अदा नहीं करते हैं। शादी ब्याह के मौके पर जाते हैं या कुछ बातचीत करने के लिए जाते हैं तो किसी भी मकसद के लिए मस्जिद में जाए तो मस्जिद में आने के बाद सबसे पहले मस्जिद का हक अदा किए और मस्जिद में आकर के दो रकात नमाज पढ़े। कितने लोग ऐसे हैं जो नमाज के लिए मस्जिद में आते हैं, अभी दो रकात नमाज पढ़ने का वक्त बाकी रहता है लेकिन सुन्नत नहीं पढ़ते हैं बल्कि आकर के सीधे बैठ जाते हैं। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इससे मना किया है। खुतबे के दौरान भी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी को देखा कि वह सहाबी बाहर से सीधे आए, सुन्नत नहीं पढ़े, वो सीधे आकर के मस्जिद में बैठ गए, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वह सहाबी से कहा, उठो दो रकात नमाज पढ़ो। तो जब भी तुम मस्जिद को जाओ तो दो रकात नमाज मस्जिद में अदा करो, ये मस्जिद का हक। और मस्जिद की आदाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद अल्लाह का घर है, मस्जिद की कदर करो, मस्जिद की इज्जत करो, मस्जिद का एहतराम करो, मस्जिद का अदब करो, मस्जिद के अंदर लहु व लाइब से बचो, मस्जिद के अंदर बेकार बातों से बचो, मस्जिद के अंदर अल्लाह से डरो, क्योंकि मस्जिद अल्लाह का घर है। मस्जिद के अंदर जो बेहुरमती होगी, मस्जिद के अंदर जो बेअदबी होगी, मस्जिद के अंदर जो नुकसान पहुँचाएंगे, ये तमाम के तमाम चीज़ें अल्लाह रब्बुल आलमीन के पास जवाब देना पड़ेगा, क्योंकि मस्जिद अल्लाह का घर है। हम
ये नहीं चाहते कि कोई भी आदमी हमारे घर के पास आए, हमारे घर की बेअदबी करे, घर में चीखे और चिल्लाए, घर में आकर के बदसलूकी किया जाए, तो इसे हम बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं। तो मस्जिद अल्लाह का घर है, तो फिर इसे अल्लाह ताला कैसे बर्दाश्त करेगा। मस्जिद में आने के बाद अदब के साथ में बैठना, एहतराम के साथ में बैठना, अगर वक्त है तो नमाजों की पाबंदी करना, सुन्नतें पढ़ना, उसके बाद अदब के साथ में, एहतराम के साथ में मस्जिद में आकर के बैठना चाहिए। मैं और आप आज देखो कि मस्जिद में क्या क्या काम होता है, मस्जिद में क्या क्या गुनाह होते हैं। मस्जिद अल्लाह की इबादत की जगह है। वह अन्नल मसाजिद अलिल्लाह फला तदउ मअ अल्लाह अहदा, अल्लाह का घर मस्जिद है। जब मस्जिद में आओ तो सिर्फ इबादत करो, मस्जिद में सिर्फ इबादत करने का हुक्म दिया है। जिक्र करो मस्जिद में जायज़ है, जिक्र करो मस्जिद में ये जायज़ है, नमाज़ पढ़ो मस्जिद में ये जायज़ है, कुरान पढ़ो मस्जिद में ये जायज़ है। इबादत के अलावा मस्जिद में कोई भी काम करने का नहीं है, मस्जिद अल्लाह का घर है, इसलिए अल्लाह से डरो। आज देखो कि मस्जिद के अंदर क्या होते हैं, मस्जिद का अदब नहीं होता है, मस्जिद की बेअदबी होती है, मस्जिद की बेहुरमती होती है, कि लोग मस्जिद में आते हैं, सुन्नत पढ़ने का वक्त रहता है, उसके बाद बावजूद भी सुन्नत पढ़ना छोड़ करके मोबाइल फोन में लग जाते हैं। ये मोबाइल फोन लोगों के ईमान को गारत कर दिया है, ये मोबाइल फोन लोगों के अकीदे को बिगाड़ करके रख दिया है, ये मोबाइल फोन लोगों की अखलाक को बर्बाद करके रख दिया है। ना नमाज में सुकून है, ना जिक्र में सुकून है, ना तिलावत में सुकून है, ना घर में सुकून है, ना मस्जिद में सुकून है। लोग मोबाइल फ़ोन के इतने ज़्यादा आदी हो गए हैं, मोबाइल के इतने ज़्यादा ग़ुलाम हो गए हैं कि उसके बगैर सुकून ही नहीं आता है। लोग आज दुनिया के अंदर ऐसे हो गए हैं, क्या बच्चे, क्या बूढ़े, क्या जवान, क्या मर्द, क्या औरत, हर एक मोबाइल फ़ोन के इतने ज़्यादा ग़ुलाम हो गए, इतने ज़्यादा आदी हो गए हैं। फ़र्ज़ नमाज़ पढ़ करके, नमाज के बाद ज़िक्र की फ़ज़ीलत है, नमाज के बाद तिलावत की फ़ज़ीलत है, नमाज के बाद दुआ की फ़ज़ीलत है। दुआ अहम है, ज़िक्र अहम है, इबादत काम है। जैसा ही आज हम मस्जिदों में देखते हैं कि इमाम साहब जैसा ही सलाम फेरते हैं, सलाम फेरने के फौरी बाद अपने जेब में हाथ डाले, मोबाइल निकाले और मोबाइल चलाना शुरू कर दिए। मोबाइल के अंदर व्हाट्सएप देखते हैं, फेसबुक देखते हैं, ट्विटर देखते हैं, यूट्यूब देखते हैं, मैसेज करते हैं, चैटिंग करते हैं। अल्लाह के बंदो, अल्लाह से डरो, मस्जिद अल्लाह का घर है, इसके अंदर किए जाने वाले एक एक गुनाह का अल्लाह के पास जवाब देना पड़ेगा। इबादत की जगह है, इबादत करो, नमाज की जगह है, नमाज पढ़ो, तिलावत की जगह है, तिलावत करो, मस्जिद का अदब करो, मस्जिद का एहतराम करो। हम लोग इतने ज़्यादा मोबाइल फ़ोन के आदी हो गए हैं कि नमाज के बाद सुकून से 5 मिनट जिक्र करने वक्त नहीं मिलता है, नमाज के बाद दुआ में वक्त नहीं लगता है, दुआ में दिल नहीं लगता है, जिक्र में दिल नहीं लगता है, मोबाइल के इतने ज़्यादा आदी हो गए। यकीनी चीज है, मोबाइल एक जरूरत है, उसे जरूरत के तहत इस्तेमाल करो, जहां इस्तेमाल करना है वहां इस्तेमाल करो। क्या मस्जिद YouTube देखने के लिए है? क्या मस्जिद Facebook के लिए है? क्या मस्जिद चैटिंग के लिए है? क्या मस्जिद चैटिंग करने के लिए बनाई गई है? नहीं, मस्जिद अल्लाह का घर है, अल्लाह का घर है, अल्लाह से डरो, मस्जिद की कदर करो, मस्जिद की एहतराम करो। ये तमाम गुनाह जो मस्जिद में किए जा रहे हैं, ये गुनाहों से डरो। बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं मस्जिद में बैठ करके लोगों की गीबत करते हैं, घंटे घंटे मस्जिद में गुजारते हैं। गुजारो, मोमिन की निशानी है, मोमिन की अलामत है। इबादत में गुजारो, जिक्र में गुजारो, तिलावत में गुजारो, दुआ में गुजारो, इस्तिफार में गुजारो, भलाई का हुक्म देने और बुराई से रोकने में लगाओ। ये तमाम के तमाम चीज़ें इबादत में शामिल हैं, सवाब मिलेगा, अल्लाह के यहाँ जाएंगे तो भी मस्जिद गवाह देगी, ऐ अल्लाह तेरा बंदा तेरे घर में बैठ करके घंटे घंटे वक्त गुजारा किया करता था, जिक्र किया करता था, दुआएं किया करता था, सुन्नतें पढ़ा करता था, लोगों को भलाई का हुक्म देता था, पढ़ना पढ़ाने का काम अंजाम देता था, तालीम और तालुम का काम अंजाम दियाता था। नेक कामों में वक्त गुजारो मस्जिद के अंदर। मस्जिदें बेकार बातें करने के लिए नहीं, मस्जिदें हंसी मजाक करने की जगह नहीं हैं, मस्जिदें तिजारत की बातें करने के लिए जगह नहीं हैं, मस्जिदें इबादत की जगह हैं, इबादत करो। मेरे भाइयों, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो तालीमात दी हैं, वो तालीमात में से एक तालीम ये है, किसी इंसान को बददुआ नहीं करना है, किसी इंसान को गाली नहीं देना है, किसी इंसान को तकलीफ़ देना नहीं है। लेकिन मस्जिद के ताल्लुक से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने दो लोगों के हक में अलल ऐलान बददुआ करने का हुक्म दिया है।
अगर तुम किसी आदमी को अल्लाह के घर में देखो, वो अल्लाह के घर में तिजारत की बातें करता है, अल्लाह के घर में बैठ करके बिजनेस की बातें करता है, मस्जिद में बैठ करके वो तिजारत कर रहा है, तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अलैल ऐलान कर दो, बद्दुआ कर दो उसके हक में, ला अरबा अल्लाहु लका, अल्लाह ताला तेरी तिजारत के अंदर नफा ना दे। किसी भी बद आदमी को, किसी भी इंसान को बद्दुआ देने से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोका है। लेकिन अगर किसी आदमी को आप अल्लाह के घर में देखते हैं, अल्लाह के घर में इबादत करने के बजाय, नमाज पढ़ने के बजाय, जिक्र करने के बजाय, दुआएं करने के बजाय, तौबा और इस्तिगफार करने के बजाय अल्लाह के घर में बैठ करके है, और वो मोबाइल के जरिए से तिजारत करता है, मस्जिद तिजारत की जगह नहीं है, मस्जिद इबादत की जगह है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर तुम किसी आदमी को मस्जिद में तिजारत करते हुए देखो, तो उस आदमी के में बद्दुआ कर दो, ला अरबा अल्लाह लका, अल्लाह ताला तेरे तिजारत के अंदर बरकत ना दे, अल्लाह तेरी तिजारत को गारत करे, अल्लाह तेरे तिजारत में नुकसान कर दे। और मस्जिद के एहतराम में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया, अगर कोई आदमी अल्लाह के घर में आता है, नमाज के अलावा, जिक्र के अलावा, इबादत के अलावा, तिलावत के अलावा, अगर वो आदमी मस्जिद में आकर के उसके गुमशुदा चीजों का ऐलान करता है, तो उस आदमी के हक में तुम बद्दुआ कर दो, ला रद्द कल्लहु, अल्लाह ताला तेरी चीज को कभी भी वापस ना करे। गुमाता है बाजार में, गुमाता है घर में, गुमाता है गली में, और मस्जिद में आकर के अल्लाह की इबादत करने के बजाय मस्जिद में, अल्लाह के घर में अपनी गुमशुदा चीज़ का ऐलान करता है, तो ऐसे आदमी के हक में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इस आदमी के लिए बद्दुआ कर दो। मस्जिद अल्लाह का घर, अल्लाह से डरो, यहाँ जो भी नेकी करेंगे इसका बदला मिलेगा, और यहाँ जो भी गुनाह करेंगे इसका भी बदला मिलेगा। जो वक्त बेकार मस्जिद में आकर के गुजारते हैं, गइबत में गुजारते हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ इसका जवाब देना पड़ेगा। मेरे भाइयों, मस्जिद का एहतराम ही नहीं, बल्कि मस्जिद में आने वाले मुसल्लियों की इज्जत करना, मस्जिद में आने वाले मुसल्लियों का एहतराम करना, उनके इज्जतों का ख्याल रखना, कि कोई ऐसी हरकत हमारे से ना हो कि हमारे साथ में नमाज पढ़ने वाले मुसल्ली को तकलीफ ना हो। अगर एक आदमी मस्जिद में सुन्नत पढ़ रहा है, उसके बाजू में एक आदमी बैठ करके जोर से कुरान की तिलावत करता है, तो यह भी वो गलती कर रहा है, अल्लाह के हां इसे जवाबदेही देना पड़ेगा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मस्जिद में आने वाले मुसल्लियों की इज्जत करने का हुक्म दिया है, एहतराम करने का हुक्म दिया है। मेरे भाइयों, क्या आप जानते हो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जुमा के दिन मस्जिद को गुस्ल करके आने का हुक्म दिया? क्यों? इस वजह से कि हफ्ता भर में हमारे काम में जो हम लगे हुए रहते हैं, नहाने का वक्त नहीं मिलता है, गुसल करने का वक्त नहीं मिलता है, तो हम मसरूफ रहते हैं, तिजारत में, कंपनियों में, मेहनत में, मजदूरी में, किसानकारी में, कहीं भी हम मसरूफ रहते हैं, तो ये काम करते वक्त में, ये मेहनत करते वक्त में हमारे जिस्म से पसीना निकलता है। अब यही पसीने से अगर हम मस्जिद को चले जाएंगे, तो बाजू में खड़ा हुआ मुसल्ली को हमारे पसीने की बदबू से तकलीफ होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बाजू खड़े हुए मुसल्ली को अपने पसीने की बदबू से तकलीफ देने से मना किया, और इसीलिए हुक्म दिया कि तुम अल्लाह के घर को आते वक्त में कम से कम जुमा में एक मरतबा नहाया करो, कि तुम्हारे पसीने की बदबू से बाजू रहने वाले मुसल्ली को तकलीफ ना हो। और फजर की नमाज को आते वक्त में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया, ऐ लोगों, जब नमाज फजर के लिए तुम अल्लाह के घर को जाते हो, तो कम से कम मिसवाक कर लिया करो, क्योंकि रात भर तुम सो करके जाते हो और तुम्हारे मुंह के अंदर बदबू फैली हुई रहती है, और इसे मिसवाक के बगैर अगर चले जाओगे, ब्रश के बगैर अगर चले जाओगे, तो अल्लाह के घर में जाकर के खड़े हो जाएंगे, जब तुम्हारा मुसल्ली बाजू में रहेगा, तुम्हारी जमा ही आएगी, तुम्हारी खांसी आएगी, तुम्हारा डकार आएगा, तुम्हारा मुंह खुलेगा, इसकी वजह से बदबू आएगी, बाजू में रहने वाले मुसल्ली को तकलीफ होगी। इसीलिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, नमाज़े फजर को जाते वक्त में मिसवाक करके जाओ, ताकि तुम्हारी मुंह की बदबू से लोगों को तकलीफ ना हो। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मस्जिद को आते वक्त में प्याज और लहसुन खा करके मस्जिद को आने से मना किया है, इसीलिए कि इसकी वजह से मुंह में बदबू आती है। अब यह बदबू की वजह से अल्लाह के बंदों को तकलीफ होती है, नमाजियों को तकलीफ होती है, तुम्हारे भाइयों को तकलीफ होती है, तुम्हारे साथ में सब में रहने वाला उसे भी तकलीफ होती है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मस्जिद के अंदर जो जो हरकतों से मुसल्ली को तकलीफ होती है, नमाजी को तकलीफ होती है, हमारे भाई को तकलीफ होती है, ये तमाम हरकत और सकनात से अल्लाह के फरिश्तों को भी तकलीफ होती है। इसलिए
मस्जिद का अदब करो, मस्जिद की कदर करो, मस्जिद का एहतराम करो। मस्जिद में कोई हरकत ऐसी ना हो कि हम नमाज पढ़ लिए हैं, बाजू में एक आदमी नमाज पढ़ रहा है, अल्लाह का बंदा अल्लाह का जिक्र कर रहा है, अल्लाह का बंदा अल्लाह के लिए इबादत कर रहा है, वो तौबा कर रहा है, वो तिलावत कर रहा है, उसकी वजह से हमारी बातों में डिस्टर्ब उसे होता है, नमाज में खलल उसे आता है, उसकी नमाज में यकसुई ख़त्म हो जाती है, तो ये गुनाह है। नमाज पढ़ने वाले आदमी को नमाज के अंदर नमाज से रोकना, उसके ख्याल को इधर उधर ले करके चले जाना, ये गुनाह है, गुनाह अजीम है। अल्लाह के हाँ इसका जवाब देना पड़ेगा। मस्जिद किसी की जागीर नहीं है, मस्जिद अल्लाह का घर है। मालदार आए तो भी अल्लाह से डरना है, गरीब आए तो भी डरना है, मस्जिद के जिम्मेदार आए तो भी डरना है, इमाम आए तो भी अल्लाह से डरना है, मुअज्जिन आए वो भी अल्लाह से डरना है। मस्जिद अल्लाह का घर है, हर एक को मस्जिद में आजिज़ी इख्तियार करना, इंकिसारी इख्तियार करना, नमाज में तवाज़ू को इख्तियार करना, नमाज में ऐसा खड़े होना कि हमारी हरकत की वजह से हमारे बाजू में रहने वाले मुसल्ली को तकलीफ ना हो। मस्जिद में इबादत के लिए आते हैं, नेकी कमाने के लिए आते हैं, गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए आते हैं। आजकल हमारी हरकत अगर देखते हैं तो लोग मस्जिद में इबादत के लिए नहीं, बल्कि मस्जिद में लोग गुनाह कमाने के लिए आ रहे हैं, नेकियों को बर्बाद करने के लिए आ रहे हैं, मुसलमानों को तकलीफ़ देने आ रहे हैं, फरिश्तों को तकलीफ़ देने के लिए आ रहे हैं। मेरे भाइयों, मस्जिद के बारे में अल्लाह से डरो, अल्लाह से डरो। मैं बार बार ये कहता हूँ कि मस्जिद अल्लाह का घर है। अल्लाह के घर में जो नेकी की जाएगी वो नेकी का अजर भी मिलेगा, अल्लाह के घर में जो गुनाह किया जाएगा वो गुनाह का भी बदला मिलेगा। मोबाइल फ़ोन से एहतियात करो, मोबाइल को थोड़ी देर के लिए रख दो। कितने मिनट वक्त लगता है, क्या घंटे वक्त लगता है अल्लाह की इबादत करने के लिए? 5 से 10 मिनट का वक्त लगता है। मेरे भाइयों, अल्लाह से डरो, 5 से 10 मिनट का वक्त अपने मोबाइल फ़ोन को बंद करके रखो, या मस्जिद आते वक्त में घर में छोड़ करके आओ, अगर मस्जिद लाते भी हैं तो किनारे में रख दो या उसे बंद करके रख दो। नमाजियों को तकलीफ़ ना दो, नमाजियों को परेशान ना करो, नमाजियों को खलल ना डालो, अल्लाह से डरो, क्योंकि मुसल्लियों को तकलीफ़ देना भी जायज़ नहीं है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तमाम अहकामात को बताए। और मस्जिद अल्लाह का घर, मस्जिद की सफाई हर एक मुसल्ली की जिम्मेदारी है, चाहे वो मस्जिद को आने वाला सेक्रेटरी हो तो उसकी भी जिम्मेदारी है, मुअज्जिन है उसकी भी जिम्मेदारी है, इमाम है उसकी भी जिम्मेदारी है, मुसल्ली है उसकी भी जिम्मेदारी है, क्योंकि मस्जिद अल्लाह का घर है। ये घर को पाक रखना, ये घर को साफ रखना, ये घर को साफ सुथराई के साथ में रखना हर इंसान हर मुसलमान की जिम्मेदारी है। बड़ा करेगा, छोटा करेगा, मौजिन करेगा, इमाम करेगा, ये नहीं, मुतवल्ली करेगा, सेक्रेटरी करेगा, जिम्मेदार करेगा, ये नहीं, बल्कि हर एक आदमी की ये जिम्मेदारी होती है कि मस्जिद की कदर करे, मस्जिद को पाक साफ रखे। प्यारे नबी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी दौर में देखा कि मस्जिद नबवी में क़िबले की तरफ सामने एक आदमी अपना थूक निकाल करके, बलगम निकाल करके थूका है तो मस्जिद के कोने में सामने लगी हुई थी, लगा हुआ है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसे देखा, कराहियत का इजहार किया और कहा जिसने भी ये काम किया है उसने सही नहीं किया है। उसके बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हैं, सहाबा इकराम मस्जिद में हैं। अगर अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चाहते तो सहाबी को हुक्म देते जाओ उसको साफ करो। सहाबा इकराम तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म पर जान कुर्बान करने के लिए तैयार थे। इतने सहाबा मस्जिद में बैठे हैं, वो तमाम सहाबा के दौरान, तमाम सहाबा के दरमियान में प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उठे, अपने हाथ में छड़ी लिया और गए। वो गंदगी, वो बलगम जो लगा हुआ था उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने लकड़ी से उसे खुरोचा, उसे साफ किया, फिर एक सहाबी को भेजा, खुशबू मंगाया और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वहां पर खुशबू अपने हाथ से लगाई। मस्जिद की पाकी सफाई का ख्याल रखना हर एक इंसान, हर एक मुसलमान की जिम्मेदारी है। मस्जिद को पाक साफ रखना और मस्जिद की खिदमत में लगा रहना यह बहुत बड़ा अमल है, यह बहुत बड़ी नेकी है। इसका उल्टा अगर मस्जिद को गंदा करते हैं तो फिर मस्जिद को गंदा करने की वजह से उसे गुनाह भी मिलेगा। मेरे भाइयों, मस्जिद के ताल्लुक से अहकामात बहुत सारे हैं। अपने वक्त को ज़्यादा से ज़्यादा मस्जिद में गुजारो। मेरी और आपकी आदत हो गई है, हमारा ईमान इतना कमज़ोर हो गया है, हमारा अकीदा इतना कमज़ोर पड़ गया है कि हम में से कोई भी आदमी आज मस्जिद में वक्त ज़्यादा गुजारना नहीं चाहता।
हर आदमी दुनिया में इतना ज़्यादा मसरूफ़ हो गया है कि वो चाहता है कि मस्जिद को देर से जाए और जल्द मस्जिद से बाहर चले जाए। देर से मस्जिद में आना चाहते हैं और जल्द मस्जिद से बाहर चले जाते हैं। ये मुनाफिक की निशानी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया। मोमिन की निशानी ये है कि वह अल्लाह के घर को जल्दी आएगा, देर से जाएगा। अल्लाह के घर में वक्त गुजारो, ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारो, इबादत में लगाओ, तिलावत में लगाओ, जिक्र में लगाओ, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगने के लिए लगाओ। मेरे भाई और सहाबा इकराम का ईमान और हमारा ईमान, इसमें इतना बड़ा फ़र्क था। अगर अहद नबवी में कोई आदमी किसी सहाबी को तलाश करते हुए उसके घर को जाता, सहाबी के घर का दरवाज़ा खटखटाता और पूछता सहाबी के बारे में कि अंदर से आवाज़ आती कि सहाबी घर में मौजूद नहीं हैं, वो मस्जिद गए हैं, पूछने वाला पूछता कि कब आएंगे, तो घर में रहने वाले सहाबियात कहते थे अल्लाह के घर मस्जिद गए हैं, कब आएंगे मालूम नहीं है। अगर वो बाज़ार गए हुए होते तो घर में आवाज़ आती कि मस्जिद नहीं बल्कि बाज़ार गए हैं, वो अभी थोड़ी देर में आ जाएंगे। तो सहाबा की आदत थी कि वो बाज़ार जाते तो जल्दी वापस आ जाते थे और मस्जिद जाते तो देर से आया करते थे। ज़रा आज सोच करके देखे, अगर कोई आदमी मेरे घर में या आपके घर में जाए और हमारे बारे में पूछे तो हमारे बीवी बच्चे ये गवाह देंगे कि मस्जिद गए हैं, दो मिनट इंतज़ार कर लो, भाग करके आ जाएंगे। अगर बाजार गए हैं तो मेरे बीवी बच्चे कहेंगे बाजार गए हैं, कब आएंगे मालूम नहीं है। ये हमारा ईमान है, हमारे बीवी बच्चे खुद हमारे कमज़ोर ईमान की गवाही दे रहे हैं। अल्लाह से डरो, अकीदा मजबूत करो, अल्लाह के घरों से ताल्लुक़ जोड़ो, अल्लाह के घरों से जुड़ो और अल्लाह के घरों में वक्त ज़्यादा गुजारने की कोशिश करो। मस्जिद की कदर करो, मस्जिद का एहतराम करो, मस्जिद का अदब करो। अल्लाह के घर में शोर ना हो, अल्लाह के घर में गुल ना हो। बहुत सारे हमें सुनने में आता है कि बहुत सारे लोग मस्जिद में खड़े होकर के फ़ोनों में ज़ोर ज़ोर से गालियाँ बकते हैं, लड़ाइयाँ करते हैं, मस्जिद के सहन में खड़े होकर के गालियाँ बकते हैं, मस्जिद में खड़े होकर के दुश्मनियाँ करते हैं, मस्जिद में खड़े होकर के लोगों के साथ में लड़ाई झगड़े की बातें करते हैं। मेरे भाइयों जाओ, मस्जिद उसके लिए नहीं है, बाहर जाओ, जो कुछ करना है बाहर करो। इसीलिए कहा सूरतुल जिन में अल्लाह रब्बुल आलमीन ने कहा व अन्नल मसाजिद लिल्लाह फला तदउ मा अल्लाह अहदा, मस्जिद में सिर्फ अल्लाह की इबादत करो, जिक्र करो वो भी इबादत है, नमाज पढ़ो ये भी इबादत है, तिलावत करो ये भी इबादत है, भलाई का हुक्म दो ये भी इबादत है, बुराई से रोको ये भी इबादत है, पढ़ने का काम करो, पढ़ाने का काम करो, ये तमाम के तमाम चीज़ें इबादत में आते हैं। तो खुलासे कलाम यह है कि मस्जिद अल्लाह का घर है, इसलिए इसके अंदर इसकी इज्जत करें, इसका एहतराम करें, बेकार की बातें मस्जिद में ना करें, शोर मस्जिद में ना हो, शरारतें मस्जिद में ना हो, गुल मस्जिद के अंदर ना हो, बल्कि मस्जिद में सुकून होना चाहिए, इबादत करने वालों को सुकून होना चाहिए। हम हमेशा हर एक आदमी हम में से ये कोशिश करें, हम मस्जिद में शोर नहीं करेंगे, शरारत नहीं करेंगे, बुलंद आवाज़ से बात नहीं करेंगे और कोई भी ऐसी हरकत मस्जिद में नहीं करेंगे कि हमारी हरकत की वजह से अल्लाह के बंदे मुसलियान जो अल्लाह के घर को इबादत के लिए आते हैं उनको किसी भी तरह की तकलीफ़ ना दे। और मोबाइल के फितने से बचो, जहाँ तक हो सके उसे परहेज़ करो, इस्तेमाल करो, फ़ायदे की चीज़ है तो उससे फ़ायदा उठाओ, लेकिन इतना ज़्यादा उसके अंदर मुनहमिक ना हो जाओ कि अल्लाह रब्बुल आलमीन की इबादत से गाफिल कर दे। फ़र्ज़ नमाज के बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, फ़र्ज़ नमाज के बाद, हर फ़र्ज़ नमाज के बाद जो बंदा अल्लाह का जिक्र करता है 30 पर 3 मरतबा सुबहानअल्लाह, 30 पर 3 मरतबा अल्हम्दुलिल्लाह, 30 पर 4 मरतबा अल्लाहु अकबर पढ़ता है, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन की हम्दो सना करता है, फिर उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ता है, फिर अल्लाह से दुआएँ करता है, तो हर फ़र्ज़ नमाज के बाद दुआओं के कबूल होने का वक्त है। नमाज के बाद जिक्र करो, अल्लाह की हमद बयान करो, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद पढ़ो, फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन से तौबा करो, अपने गुनाहों की माफ़ी मांगो, परवरदिगारा तू गुनाहों को माफ़ करने वाला है, ऐ अल्लाह तू रहम करने वाला है, ऐ अल्लाह तू करम करने वाला है, ऐ अल्लाह तू गुनाहों की बख्शिश करने वाला है, ऐ अल्लाह तू हमारे ऊपर रहम फरमा, हमारे गुनाहों को तू माफ़ फरमा। अल्लाह से तौबा करो, इस्तिगफार करो, ज़रूर अल्लाह ताला माफ़ करेगा। मस्जिद का अदब करो, मस्जिद का एहतराम करो, कोई भी आदमी ऐसी कोशिश ना करे, ऐसी हरकत ना करे जिसकी वजह से मस्जिद की बेहुरमती हो, मस्जिद की बेअदबी हो, अल्लाह के बंदों को तकलीफ पहुंचाने वाली चीज हो। अल्लाह रब्बुल आलमीन से दुआ है अल्लाह ताला मुझे और आपको सुनी हुई बातों पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। अकुलु कौली हाजा, अस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइल मुस्लिमीन अजमाईन।
इन्नल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैह व नऊदु बिललाहि मिन शुरूरि अन्फुसिना व मिन सय्यिआति आमालिना मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्लला व मन युदलिलु फला हादियला व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु अम्मा बादु फऊदु बिललाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु यसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लदीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमु तस्लीमा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا لا تجعل في قلوبنا غلا للذين امنوا ربنا انك انت الرؤوف ربنا انك انت الغفور الرحيم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم اللهم اني اعوذ بك من الجبن اللهم اني اعوذ بك من الهم والغم اللهم اني اعوذ بك من عذاب القبر اللهم اني اعوذ بك من عذاب جهنم اللهم اني اعوذ بك من سكرات الموت وغمراتها اللهم اني اسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى اللهم انك عفو تحب العفو فاعف عني يا كريم لا اله الا انت سبحانك اني كنت من الظالمين يا رحمن ارحمنا يا غفور اغفر لنا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم بارك الله لنا ولكم ونفعنا وإياكم بذكر الآيات الحكيم انه تعالى جواد كريم ملك برور رؤوف ورب حليم